हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है सुनीता सिंह चैनल में। आज मैं अपने वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू गोभी की सूखी सब्जी, जो मैं अपनी तरीके से बनाऊंगी। तो चलिए देख लेते हैं आलू गोभी की सूखी सब्जी के लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होती है। हमने ये गोभी लिए हैं जिसे हमने मीडियम साइज़ में काट लिया है। थोड़ी सी खटाई पाउडर है। हमने मीडियम साइज़ के टमाटर लिया है जिसे हमने काट लिए हैं छोटे छोटे। कुछ फ्रेश मटर हैं आधा कप के लगभग। 2 चम्मच हमने बेसन लिया है। 2 आलू लिए हैं जिसने छोटे छोटे पीस में काट लिए। 1 अनियन है जिसे छोटे छोटे काट लिए हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर है। थोड़ी सी जीरा, आधा चम्मच से कम। हमने 2 हरी मिर्चें ली हैं। थोड़ी सी लहसुन है, 8-9 लहसुन थी जिसने छोटे छोटे चॉप कर लिए हैं। मस्टर्ड ऑयल है। नमक है। देगी मिर्च है। ये देगी मिर्च बिल्कुल तीखा नहीं होती, इससे अच्छा सा कलर आता है। ये अब आप पे डिपेंड है, अगर आपको देगी मिर्च नहीं पसंद है तो मत डालिएगा। 1 गरम मसाला है। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं आलू गोभी की सूखी सब्जी। हमने गैस ऑन करके कढ़ाई रख दिया। उसमें हमने 2 बड़े चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाल दिए। ऑयल को अच्छी तरह से गर्म होने देते हैं। ऑयल हमारी गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम जीरा डाल देते हैं। आप चाहे तो मेथी दाना भी डाल सकते हैं, लेकिन हम जीरा का छौंक लगा रहे हैं। इसे हम चटकने देते हैं। जीरा लाल हो गई है। अब इसमें हम लहसुन की कलियां डाल देते हैं जो हमने काट लिया पहले से ही। साथ में हरी मिर्चें भी डाल देते हैं। हमने 2 हरी मिर्चें ली हैं। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप मिर्ची की मात्रा बढ़ा सकते हैं। चला दीजिए। अब इसको हम थोड़ी सी लाल होने देते हैं, जलाना नहीं है इसे। आज को हम स्लो कर देते हैं। तेल हमारी अच्छी तरह से गर्म है। अब इसमें कटे हुए हम प्याज डाल देते हैं। चला दीजिए। इसमें हम पानी नहीं डालना है, तो इसलिए हमने थोड़ी सी तेल की मात्रा ज़्यादा रखी है। अगर आप चाहे तो इसे पानी में भी पका सकते हैं, लेकिन इसमें हम पानी नहीं डालेंगे। आज को हम मीडियम कर देते हैं। प्याज हमारा अच्छा सा कलर आ जाए, प्याज थोड़ी सी पक जाए। जब भी सब्जी बनाइए प्याज को पका लीजिए, तेल को खूब अच्छा से गर्म कर लीजिए। चलिए, तभी हमारी सब्जी टेस्टी बनेगी। हम प्याज को हल्का से रोस्ट कर लेते हैं। एक चला दीजिए। प्याज हमारी पक चुकी है। इसे प्याज को हमें ज़्यादा लाल नहीं करना है। अब इसमें सबसे पहले हम टमाटर डाल देते हैं। इसे मिक्स कर दीजिए। आपको स्लो ही रखना है, फुल फ्लेम पे नहीं रखना है। आपको हम धनिया बताना भूल गए थे, धनिया पाउडर हम आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देते हैं। मिक्स कर दीजिए। फिर इसे हम हल्दी डाल देते हैं। तेल में हमें सारे मसाले भून लेने हैं एक करके। इसे भी मिक्स करना है। अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। फिर इसमें हम गरम मसाला डाल देते हैं। ये MDH का गरम मसाला है। आपको जो गरम मसाला पसंद हो वो डालिए। इसे मिक्स कर दीजिए। अच्छी तरह से मिक्स होती रहे। आज को हमने मीडियम ही रखा है। थोड़ी सी तेज कर देते हैं। फिर इसमें सबसे पहले हम बेसन डालते हैं, क्योंकि हम आलू गोभी की सब्जी सूखी सब्जी इसी तरह से बनाते हैं। हमने 2 चम्मच बेसन लिया। पहले हम 1 चम्मच बेसन डालेंगे, अगर कम लगेगा तो फिर डाल देंगे। हमने छोटे स्पून से 1 चम्मच बेसन ले लिया है। मिक्स कर दीजिए। इसे भी आज को स्लो ही रखना है कि बेसन हमारी अच्छी तरह से भून जाए। बस बेसन का हमें फ्लेवर लाना है, इसलिए आप बेसन की मात्रा कम ही रखिए। इसे अच्छी तरह से पका लीजिए 2 मिनट के लगभग। मसाला हमारा 2 मिनट लगभग हमने भून लिया मीडियम आंच पे। आज को हम स्लो कर देते हैं। अब इसी में हमें आलू डाल देने हैं। आलू डाल दीजिए। चला दीजिए इसे। ये सब्जी काफ़ी टेस्टी बनती है, काफ़ी अच्छी लगती है खाने में। आप इस सब्जी को ज़रूर ट्राई करिएगा। इसे आप रोटी पराठा जिसके साथ आपको अच्छी लगे ले सकते हैं। ये सब्जी जल्दी ख़राब भी नहीं होती, क्योंकि इसमें पानी नहीं पड़ा है। अब इसमें हम कटे हुए गोभी भी डाल देते हैं। मिक्स कर दीजिए अच्छी तरह से। आँच को स्लो ही रखना है, क्योंकि इसे हमें धीमी आँच पे पकाना। तेज़ आँच करेंगे तो सब आलू हमारी पकेगी नहीं, कड़ी रहेगी। इसे हमें धीमी आँच पे पकाना है, मीडियम आँच कर देना है। अब इसमें मटर डाल दीजिए। अगर मटर नहीं है कोई बात नहीं, ऑप्शनल है, लेकिन हम मटर डाल रहे हैं। मिक्स करते जाइए अच्छी तरह से। अब इसमें हमने टमाटर डाल दिया है। अब इसमें हमें नमक डाल देना है, कि नमक थोड़े से पानी छोड़े, तो नमक की वजह से सब्जी हमारी जल्दी पक जाएगी। चलिए हम स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल दे रहे हैं स्वाद अनुसार। नमक अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
मिक्स करना है। अब इसे हमें ढक के पकने तक इस सब्जी को पका लेनी है। तो चलिए पकने तक इसका वेट करते हैं, लेकिन बीच बीच में इसे हमें चलाते भी रहना है। एक बार सब्जी को चला देते हैं ढक्कन हटा के। देखिए सब्जी हमारा पानी छोड़ने लगा है। सब्जी इसी में हमारी रेडी हो जाएगी पक के। हमें पानी नहीं डालना है। लेकिन इस सब्जी को आप आलू गोभी की सूखी सब्जी जब भी पकाइए आँच को स्लो ही रखिए, नहीं तो हमारी सब्जी जल्दी नहीं पकेगी, जल जाएगी। अब इसमें हम देगी मिर्च डाल देते हैं। तो बिल्कुल तीखी नहीं होती। हमने 1 चम्मच के लगभग हमने देगी मिर्च लिया है। अच्छा सा कलर आता है इससे और देखने में भी अच्छी लगती है। अगर आपके पास देगी मिर्च नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसी ऐसे भी सब्जी बना सकते हो, वो भी हमारी सब्जी टेस्टी बनेगी। बस इससे अच्छा सा कलर आता है। इसे मिक्स कर दीजिए। अब इसे हमें धीमी आंच पे बीच बीच में चलाते हुए पका लेना है ढक्कन लगा के। ये देखिए देगी मिर्च की वजह से अच्छा सा कलर आ गया है। बस ये देगी मिर्च ऑप्शनल है। और कश्मीरी शिमला मिर्च भी एक ही है, चाहे देगी मिर्च कहिए चाहे कश्मीरी शिमला मिर्च कहिए पाउडर। चलिए हम इसको ढक के पका लेते हैं। एक बार बीच में ढक्कन हटा के एक बार और चला लेते हैं। सब्जी हमारी अच्छी तरह से पक जाए। सब्जी को उलट पलट दीजिए। देखिए किनारे किनारे पानी छोड़ने लगा टमाटर। इस तरह से हमारी सब्जी इसी में रेडी हो जाएगी। हमें पानी नहीं डालना है। इस सब्जी को पकाने का समय 15 मिनट के लगभग है, क्योंकि धीमी आंच पे सब्जी पकती है इसलिए इसमें थोड़ा समय लगता है, लेकिन काफ़ी टेस्टी बनती है, अच्छी भी लगती है। चलिए फिर हम इसी प्रोसेस चलाते हुए सब्जी को पका लेते हैं। सब्जी हमारी लगभग पक चुकी है। एक बार चला देते हैं। हमने सब्जी में बिल्कुल पानी नहीं डाला है। हमने ढक के इसे धीमी आंच पे पका लिया है। ये देखिए एक बार इसे चेक कर लेते हैं सब्जी हमारी पकी है कि नहीं। सब्जी हमारी पक गई। हमने सब्जी को आलू में कट लगा के देख लिया, गोभी भी देख लेते हैं, पक चुकी है। अब इसमें हम थोड़ी सी खटाई पाउडर डाल देते हैं, जो आधा चम्मच से भी कम है। इसे डाल दीजिए, अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। इससे सब्जी का और टेस्टी बनती है और अच्छा बनता है। सब्जी खाने में वो काफ़ी टेस्टी होती है। सब्जी का आप ज़रूर ट्राई करिएगा, हमें ज़रूर बताइएगा, हमसे ज़रूर शेयर करिएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको ये सब्जी कैसी लगी है। आज में हम धनिया पत्ती डाल देते हैं, मिक्स कर दीजिए। हमारी सब्जी रेडी हो चुकी है बनके, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। चलिए इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। सब्जी का हम आपको अच्छा सा कलर दिखाते हैं। सब्जी में बहुत अच्छा कलर आया है। हम गैस को ऑफ कर देते हैं और सब्जी को 2 मिनट के लिए ढक देते हैं। देखिए कितना अच्छा सा कलर आ गया है सब्जी में। इसे ढक दीजिए 2 मिनट के लगभग। फिर इसे हम प्लेट में निकालते हैं। 2 मिनट के लगभग हो गया। सब्जी के ऊपर चला दीजिए। तो ये देखिए कितनी अच्छी बनी है हमारी सब्जी। अब इसे हमारी सब्जी रेडी है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। हमारी सब्जी सर्व करने के लिए रेडी है। आप इस सब्जी को ज़रूर बनाइएगा, ज़रूर ट्राई करिएगा। इसे बनाना काफ़ी इजी है। अगर आपको ये सब्जी अच्छी लगी है, हमारे बनाने का तरीका अच्छा लगा है, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करिएगा। अगर फर्स्ट बार मेरे वीडियो को आप देख रहे हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है, मेरी कोई भी वीडियो आप शुरू से एंड तक देखिएगा, बीच में अधूरा नहीं छोड़िएगा। हम ऐसी अच्छी रेसिपी लेकर आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।